कोल्हापुर जिले में आवारा कुत्तों का आतंक। सरकारी अस्पताल में हर रोज 6 से 7 कुत्ते काटने के मरीज भर्ती हो रहे हैं। कोल्हापुर में सार्वजनिक और पैदल मार्गों पर आवारा कुत्तों और अक्सर पालतू कुत्तों द्वारा नागरिकों को काटने की कई घटनाएं हुई हैं। इसलिए आवारा कुत्तों को बसाने की मांग लगातार उठ रही है। इस बीच कोल्हापुर में एक अस्पताल का निरीक्षण करने पहुंचे मंत्री हसन मुशरीफ को भी आवारा कुत्तों का सामना करना पड़ा।